Good morning, guys. I am Ankush Gupta here in the Gate Coach, the best chemical engineering institute in India for gate coaching and PSU preparations. Today, I am here to talk about some preparation tips for the Gate 2019 exam. Okay. So, first thing I want to tell you that, as I am seeing right now, that most of the students are little nervous, confused, demotivated, that whether they can get the good rank or not, whether they can achieve the top 100, top 10 rank or not. Okay, so I am here to tell you that based on my experience from last 5-6 years, I can tell you that it's easy to score top 100 or top 10 rank, but not simple. Okay, the meaning is anyone can get the top 100, top 10 rank, but the thing is no one is going to do the hard work which is required for the preparations. And as only 2 months are remaining almost for the GATE exam in chemical engineering, I want to tell you that even based on your 2 months preparation, you can achieve that landmark. Okay, if you are not doing your revision or you are not preparing, still if you want to give the GATE exam, you can achieve the good rank. Okay, your desired rank actually. Okay, the thing is you just need to focus on some of the basic fundamentals. That our purpose is to get the good marks in GATE exam. Knowledge is important, but the current thing scenario is only if 2 months are there, our focus should be on to get the maximum marks. Like most of you who are giving GATE exam in chemical engineering, I know you have scored 70-80% marks in your 10th, 70-80% marks in your 12th, and even 70-80% marks in your BTEC. So you have to do the same thing in GATE exam as well, what you are doing from last 6 years. 10th mein jo kiya, 12th mein jo kiya, BTEC mein jo kiya, wohi yahan karna hai, 70-80% marks hi lane hain. Aur jo aap 3 baar la sakte ho, board exam mein la sakte ho, jahan lakhon bachche exam dete hain, BTEC mein la sakte ho, jahan pe aap khud se zyada padhai nahi karte, but phir bhi le aate ho, to yahan pe bhi lana utna hi aasan hai. Samajh rahe ho? But karna kya hai? Consistent efforts karne hain aur ek strategy follow karni hai. अगर आपके पास एक स्ट्रेटजी है तो अच्छी बात है, फॉलो करो. अगर नहीं है, देन आई कैन गिव यू वन स्ट्रेटजी, वन अप्रोच, जिसके ऊपर काम करके मेरे को हेल्प मिली थी एंड आई वाज एबल टू सिक्योर अ वेरी गुड रैंक इन गेट एग्जाम इन 2013. ओके, सेम मैं आपके साथ बोलूंगा, वही मैं अपने स्टूडेंट्स को बताता हूँ और उसमें से काफ़ी स्टूडेंट्स उस स्ट्रेटजी पर काम करके आगे बढ़े हैं, तो आप भी उस स्ट्रेटजी को फॉलो कर सकते हो. ठीक है, सिंपल है, बस आपको क्या करना है, अपना एनालिसिस करना है. ठीक है, आई एग्री कि हमें सब कुछ नहीं आता और ना हम सब कुछ सीख सकते हैं अगले 2 महीने में, बट हाँ इतना है कि हम एटलीस्ट सब कुछ पढ़ सकते हैं और जो हमारा स्ट्रांग पार्ट है उसे और स्ट्रांग कर सकते हैं और जो वीक पार्ट है उसे एक गुड लेवल पे, मॉडरेट लेवल तक प्रिपेयर कर सकते हैं. लाइक दीज आर द सब्जेक्ट्स इन गेट केमिकल इंजीनियरिंग एग्जाम जिसके ऊपर आपका क्वेश्चन पेपर सेट होगा. ठीक है, और अगर मैं मैक्सिमम मार्क्स की बात करूं बेस्ड ऑन लास्ट 5 ईयर्स और 10 ईयर्स जब से ऑनलाइन पेपर स्टार्ट हुआ है, एक चीज़ तो क्लियर है, क्योंकि ऑनलाइन में एग्जाम है एंड वर्चुअल कैलकुलेटर यूज़ करना है, फिजिकल कैलकुलेटर आप यूज़ नहीं कर सकते, तो डेफिनेटली ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आने के चांसेस बहुत ही कम है जिसमें इंटीग्रेशन, एक वेरी हार्ड इंटीग्रेशन मतलब कॉम्प्लेक्स इंटीग्रेशन सॉल्व करना हो या बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स इक्वेशन सॉल्व करनी हो. ठीक है, सिंपल क्वेश्चंस आएंगे, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस आएंगे, जैसे आप पिछले 2-3 साल का पेपर देख भी सकते हो जहाँ पे वर्चुअल कैलकुलेटर था और अच्छे क्वेश्चन आए थे. आपको बस क्या ध्यान रखना है, आपको अपने सब्जेक्ट्स, अपने मार्क्स प्रिपेयर करने हैं. ठीक है, लाइक अगर मैं मैथ की बात करता हूँ तो ऑलमोस्ट 15 मार्क्स का मैथ आता है, 15 मार्क्स का एप्टीट्यूड आता है विच इज़ अ नॉन टेक्निकल सेक्शन, ऑलमोस्ट 30 मार्क्स हो गए. ठीक है, PC ऑलमोस्ट 4 मार्क्स का आता है, थर्मोडायनेमिक्स आपका 2 पार्ट्स में हम इस बात करेंगे, बेसिक थर्मोडायनेमिक्स एंड सॉल्यूशन थर्मोडायनेमिक्स. बेसिक थर्मोडायनेमिक्स ऑलमोस्ट 3-4 मार्क्स का आता है, सॉल्यूशन थर्मोडायनेमिक्स ऑलमोस्ट 4-5 मार्क्स का आता है, FM ऑलमोस्ट 8-10 मार्क्स का, MO 4 मार्क्स, हीट ट्रांसफर 8, MT 8, CRE होमोजी.
homogeneous and heterogeneous part mein, homogeneous almost 8 to 10, heterogeneous almost 1 to 2, process almost 6 to 8 marks, economics almost 4 marks and CT almost 4 to 6 marks. ठीक है, ये normalized marks हैं based on last 5 years exam analysis. ठीक है, ऊपर नीचे हो सकते हैं एक दो marks, तो इसमें बाद में आर्ग्यूमेंट करने की या टेंशन लेने की नीड नहीं है कि मैथ यहाँ 15 का बताया है बट गेट एग्जाम में तो 12 नंबर का आया, 13 का आया, जस्ट नॉर्मलाइज मार्क्स है ये. ओके, एंड इन दी सब्जेक्ट्स आप अपना एनालिसिस करो कि आपकी जो परफॉर्मेंस है, आपका जो प्रिपरेशन चल रहा है और अभी जो आप आगे 2 महीने में प्रिपरेशन कर सकते हो कि किस सब्जेक्ट में आप कितने मार्क्स एक्चुअली स्कोर कर सकते हो. ठीक है, लाइक अगर मैं मैथ की बात करूं, एक एवरेज स्टूडेंट इन केमिकल इंजीनियरिंग अगर ठीक ठाक मैथ प्रिपेयर करता है तो ऑलमोस्ट 10 टू 12 मार्क्स इजीली स्कोर कर सकता है. एप्टीट्यूड 3-4 मार्क्स की इंग्लिश आती है, बाकी आपका रीजनिंग लॉजिकल बेस्ड एप्टीट्यूड आता है जिसमें आप इजीली 10 टू 11 मार्क्स स्कोर कर सकते हो. ठीक है, पीसी में 2 या 3 क्वेश्चन आते हैं 2-2 मार्क्स के या 1-1-2 मार्क्स के, जिसमें आपके इजीली 1 या 2 मार्क्स क्वेश्चन तो आप इजीली स्कोर कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो करेक्टली. आई एम टॉकिंग अबाउट द एवरेज स्टूडेंट्स जो एक एवरेज प्रिपरेशन कर रहे हैं, सब कुछ ठीक से फॉलो कर रहे हैं, रीड कर रहे हैं, कुछ स्किप नहीं कर रहे एटलीस्ट. ओके, बेसिक थर्मोडायनेमिक्स 3-4 मार्क्स का आता है, इट इज वन ऑफ द कॉन्सेप्चुअल सब्जेक्ट. अगर आपको नॉलेज है अच्छी बात है, नहीं है तो अभी आप इतना इसमें एटलीस्ट कर सकते हो कि आपके 1-2 मार्क्स आराम से आ जाए. सॉल्यूशन थर्मोडायनेमिक्स स्कोरिंग सब्जेक्ट है, इक्वेशंस बेस्ड न्यूमेरिकल्स आते हैं, टर्म्स का मीनिंग क्लियर है होना चाहिए. ठीक है, इक्वेशंस क्लियर होनी चाहिए, उनका क्या सिग्निफिकेंस है, अगर वो आपको क्लियर है तो आप इजीली इसमें 3-4 मार्क्स स्कोर कर सकते हो. एफएम इज वन ऑफ द कॉन्सेप्चुअल सब्जेक्ट, इसमें 50% क्वेश्चंस बहुत ही एवरेज आते हैं एंड 50% क्वेश्चंस थोड़े अच्छे लेवल पे आते हैं. अगर आपने एफएम अच्छे से प्रिपेयर किया है, आपने एफएम के प्रीवियस ईयर पेपर्स क्वेश्चंस सॉल्व किए हैं, ठीक है, तो आप इजीली इसमें 4-5 मार्क्स स्कोर कर सकते हो मिनिमम. ओके, सेम गोज फॉर हीट ट्रांसफर एंड सेम गोज फॉर मास ट्रांसफर. एमओ वन ऑफ द स्कोरिंग सब्जेक्ट, इसमें आप 100% मार्क्स स्कोर कर सकते हो 3-4. सीआरई दैट इज केमिकल रिएक्शन इंजीनियरिंग, 2 पार्ट्स में है आपका. फर्स्ट वी रीड होमोजीनियस रिएक्शन सिस्टम, जिसमें आपका नॉन आइडियल रिएक्टर डिजाइनिंग, टेम्परेचर प्रेशर इफेक्ट, काइनेटिक्स, ये सब परफॉर्मेंस इक्वेशंस, मल्टीपल रिएक्टर्स, ये सब आता है. इजीली आप इसमें 8-10 मार्क्स में से 7-9 मार्क्स स्कोर कर सकते हो. सीआरई 2 दैट इज हेट्रोजीनियस रिएक्शन सिस्टम, एक ही क्वेश्चन आएगा मोस्ट प्रोबेबली, ठीक है, या तो सिंपल होगा या थोड़ा कॉन्सेप्चुअल होगा. आपने अच्छे से प्रिपरेशन की है तो आप सॉल्व कर लोगे, अगर बेसिक प्रिपरेशन की है तो इजी क्वेश्चन तो एटलीस्ट आप कर ही लोगे. ठीक है, तो इसमें आप 100 मान के चलता हूँ मैं, 0-1 एज एन एवरेज स्टूडेंट. ठीक है, एंड पीडीसी प्रोसेस डायनेमिक्स एंड कंट्रोल, बहुत ही बेसिक सब्जेक्ट, बेसिक कॉन्सेप्चुअल सब्जेक्ट है जिसे आप अपनी डेली लाइफ से रिलेट कर सकते हो. ठीक है, सारी चीज़ों को समझ सकते हो, सेट पॉइंट का क्या मीनिंग है, फीड फॉरवर्ड फीड बैकवर्ड कंट्रोलर का क्या मीनिंग है, कैस्केड कंट्रोल स्ट्रेटजीज क्या हैं, कंट्रोलिंग सिस्टम्स क्या हैं, डायनेमिक्स क्या है, ये सब चीज़ें अगर आपको क्लियर हैं, एक बार आपने पढ़ा और आप उन्हें विजुलाइज कर पा रहे हो, आप इजीली इसमें 5-7 मार्क्स स्कोर कर सकते हो. कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत ही ईजी कॉन्सेप्चुअल एंड स्कोरिंग सब्जेक्ट है. ठीक है, प्रोसेस डायनेमिक प्लान डिजाइन एंड इकोनॉमिक्स वन ऑफ द स्कोरिंग सब्जेक्ट, 2 या 3 क्वेश्चंस आएंगे 2-2 मार्क्स के या फिर 1 और 2 मार्क्स के, 1-1-2 मार्क्स के, तो आप इजीली इसमें 2-3 मार्क्स स्कोर कर सकते हो. ठीक है, सीटी है केमिकल टेक्नोलॉजी, बहुत सारी इंडस्ट्रीज हमें पढ़नी होती हैं, सल्फर इंडस्ट्री, अमोनिया इंडस्ट्री, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर, पेट्रोलियम, सो मेनी इंडस्ट्रीज आर देयर. बेसिकली आपको उनके बारे में क्या पता होना चाहिए कि किसी भी इंडस्ट्री में, किसी भी प्रोसेस में मेन कैटलिस्ट क्या है, टेम्परेचर का वेरिएशन क्या हो रहा है, प्रेशर का वेरिएशन क्या हो रहा है, मेजर इंजीनियरिंग प्रॉब्लम्स क्या हैं, ये सारी चीज़ें अगर आपको क्लियर हैं, याद हैं, तो आप आराम से इसमें 3-5 मार्क्स स्कोर कर सकते हो. ये भी आपका एक स्कोरिंग सब्जेक्ट है. ठीक है, मैं एक एवरेज स्टूडेंट की बात कर रहा हूँ जो 2 महीने में सारे नोट्स अच्छे से प्रिपेयर कर रहा है, गेट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर रहा है, एटलीस्ट 2 बार रिविजन कर रहा है, तो 2 महीने में अगर आपने अच्छे से ये चीज़ें फॉलो की तो आप आराम से इतने मार्क्स स्कोर कर सकते हो. गेट एग्जाम में रैंक लाना कोई बड़ी बात नहीं है, बट द थिंग इज आपको एटलीस्ट प्रैक्टिस होनी चाहिए, आपके पास सारी
सब्जेक्ट्स की नॉलेज, बेसिक नॉलेज तो एटलीस्ट होनी चाहिए, ठीक है। अब इसमें अगर हम काउंट करें तो आप यहाँ देख सकते हो, इन नॉन टेक सेक्शन विच इज दिस, आप इजीली 20 to 25 मार्क्स स्कोर कर सकते हो। अगर आप एवरेज रैंक लाना चाहते हो, गुड रैंक 400-500 कह रहा हूँ, तो कम से कम 20 नंबर तो यहाँ आने चाहिए, ठीक है। बट अगर आपका एम टॉप 10 टॉप 100 रैंक है, जो कि होना चाहिए ऑब्वियसली, बड़े के लिए जाओगे तब जाके कुछ मिलेगा, पहले ही अगर आप 500-1000 सोचोगे तो पता नहीं कहाँ पहुँचोगे, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ होनी चाहिए, कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि हाँ मिनिमम 50 नंबर तो आ ही जाएंगे, अब आगे भी स्ट्रेच करना है अपने आप को, ठीक है। तो 25 नंबर तो कम से कम आने चाहिए अगर आप डबल डिजिट या सिंगल डिजिट रैंक सोच रहे हो, ठीक है। और वो ला सकते हो आप, कोई बड़ी बात नहीं है। केमिकल इंजीनियरिंग में मैथ और एप्टीट्यूड बहुत ही सिंपल आता है एज कम्पेयर टू अदर ब्रांचेस, ओके। और बाकी इन सब्जेक्ट्स में अगर आप देखो तो आउट ऑफ 70 मार्क्स आप इजिली 3, 6, 10, 17, 28, 30 ऑलमोस्ट 35 to 40 मार्क्स ईजिली ला सकते हो। तो अगर आप टोटल करोगे तो आउट ऑफ 100 आपका टोटल हो जाता है 55 to 65 आउट ऑफ 100 मार्क्स। और 60-65 नंबर का मतलब आपकी 500-600-800 रैंक आराम से आ सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। अब टॉप 100 की या डबल डिजिट या सिंगल डिजिट अगर रैंक लानी है तो मिनिमम 70-75 मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। एग्जैक्ट मार्क्स कितने होने चाहिए ये कोई नहीं बता सकता, क्योंकि आपकी रैंक एक ऐसी चीज़ है जो आपके ऊपर डिपेंड नहीं करती, वो दूसरों पर डिपेंड करती है। आपके ऊपर क्या डिपेंड करता है, आपकी परफॉर्मेंस, आपके मार्क्स, ठीक है। बेस्ड ऑन माई एक्सपीरियंस ऑफ लास्ट 5-6 ईयर्स आई कैन से दैट कि एटलीस्ट 75 मार्क्स आपके सेफ साइड होने चाहिए टॉप 100 रैंक एक्सपेक्ट करने के लिए, ठीक है। अगर 75 मार्क्स मिनिमम आपके हैं तो आराम से आपकी टॉप 100 रैंक तो आ ही जाएगी, ठीक है। हो सकता है टॉप 10 आ जाए, कि इस बार का पेपर कैसा हो, बाकी लोग कैसा परफॉर्म करें, बट ऑन अ सेफर साइड 75 मार्क्स मिनिमम चाहिए ही चाहिए, ठीक है। और अब इस एनालिसिस को अगर आप देखो, अपने ऊपर रिलेट करो, ठीक है, कि लाइक मेरा मास ट्रांसफर है, मास ट्रांसफर में मेरा स्ट्रांग सब्जेक्ट है, ठीक है, मैं इसमें स्ट्रेच करके 7-8 पहुंच सकता हूँ। हीट ट्रांसफर स्ट्रांग है, उसमें स्ट्रेच करके 7-8 पहुंच सकता हूँ। सीटी में मैं स्ट्रेच कर सकता हूँ, इकोनॉमिक्स में स्ट्रेच कर सकता हूँ, सॉल्यूशन थर्मो स्ट्रेच कर सकता हूँ, एमओ मेरा स्कोरिंग है 100% मार्क्स आएंगे, ठीक है। सीआरई में मैं फुल मार्क्स ला सकता हूँ, पीडीसी में फुल मार्क्स ला सकता हूँ, मैथ में ज़्यादा मार्क्स स्कोर कर सकता हूँ, एप्टीट्यूड में मैं 13-14 नंबर स्कोर कर सकता हूँ, लाइक दिस। आप अपना एनालिसिस करो, हर सब्जेक्ट में आपके कितने मार्क्स आप आराम से ला सकते हो और कितना और स्ट्रेच करना 75 तक पहुँचने के लिए, ठीक है। और 75 मार्क्स लाना कोई बड़ी बात नहीं है, बस बात यह है कि छोटे छोटे एफर्ट्स डेली करने हैं अगले 2 महीने तक, 60-65 डेज जो भी आपके पास बचे हैं, डेली कंसिस्टेंट एफर्ट्स करने हैं। और ये 2 महीना आपने कंसिस्टेंटली एफर्ट्स कर लिए, आराम से रैंक आ जाएगी। बट उनसे भी बड़ी, सबसे बड़ी चीज पता है क्या है, मैं, अंकुर, दीपक जी, जांगी सर, या कोई भी और फैकल्टी हो इंडिया में या इंडिया के बाहर या इंडिया के किसी दूसरे छोटे मोटे कोचिंग इंस्टीट्यूट में, ठीक है, वो आपको हेल्प नहीं कर सकता रैंक लाने में, जब तक आपके अंदर खुद बिलीफ ना हो कि हाँ मेरी रैंक आ सकती है, समझ रहे हो। फर्स्ट यू हैव टू बिलीव इन योर सेल्फ, यस आई कैन अचीव दिस रैंक, क्योंकि आराम से ला सकते हैं यार, कोई बड़ी बात नहीं है। मैंने ऐसे लोगों को पढ़ाया है जिनके बीटेक में 50-60% मार्क्स भी नहीं थे और उनकी टॉप 100 रैंक आई है। मैंने ऐसे लोगों को भी देखा जिन्होंने पूरे साल कोचिंग में टाइम पास किया है, घूमे फिरे हैं, बट लास्ट के 2-3 महीने उन्होंने अच्छे से प्रिपरेशन किया, टॉप 20 टॉप 30 रैंक लाए हैं। मैंने ऐसे स्टूडेंट्स भी देखे हैं जो ब्रिलियंट नहीं थे, जो क्विक लर्नर नहीं थे, उन्हें चीजें आराम से एकदम समझ में नहीं आती थी, टाइम लगता था, पर जस्ट बिकॉज ऑफ देयर कंसिस्टेंट एफर्ट्स वो टॉप 100 टॉप 10 टॉप 20 रैंक लाए हैं, समझ रहे हो आप। तो कोई भी इंसान रैंक ला सकता है, क्योंकि आप अगर उन्हें देखोगे वो कोई स्पेशल नहीं है, उनके भी 2 हाथ 2 आंखें 2 कान 1 सिर 1 2 पैर सब कुछ हमारे जैसा ही है, कुछ अलग नहीं है। किसी की 4 आंखें हैं जैसे मेरी हैं, किसी की 2 होंगी जैसे आपके हैं, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता। बस फर्क ये पड़ता है कि आप एफर्ट्स कैसे दे रहे हो, आप खुद में बिलीव कितना कर रहे हो, ठीक है। तो अगले 2 महीने के लिए आप एक एनालिसिस करके अपनी प्रिपरेशन करो, तो आराम से एक स्ट्रेटेजी बना के किस सब्जेक्ट से कितने मार्क्स एक्सट्रैक्ट कर सकते हो ये आप देखो, तो आप आराम से रैंक ला सकते हो। फोकस शुड बी
to achieve a good rank, and for that you need to get good marks. अब यहाँ पे एक मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ, ठीक है? फॉर एग्जाम्पल, जैसे गीता में भी कहा गया है कि कर्म की चिंता मत, फल की चिंता मत करो, कर्म करते रहो. इसका मीनिंग क्या है? यहाँ पे सिंपल सा मीनिंग है, लिव इन हाईलाइट्स. ठीक है, आप एज्यूम करो कि आपकी गेट में अच्छी रैंक आ गई है, बस आपको अभी ये मूवी चल रही है वो देखना है. ठीक है, एग्जाम्पल देता हूँ उससे रिलेट कराने के लिए, आप समझ शायद ना कर पाओ. फॉर एग्जाम्पल, आप दिल्ली से मुंबई की फ्लाइट लेते हो, ओके? अब दिल्ली से मुंबई की अगर आपको फ्लाइट लेनी है, आप फ्लाइट में बैठे, आराम से चिल किया, अब उस फ्लाइट के 2-2.5 घंटे की जो जर्नी है, या तो आप सो रहे हो गए या एंजॉय कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो गए, आपके माइंड में कभी ये थॉट नहीं आएगा कि ये प्लेन मुंबई की जगह राजस्थान, पंजाब, मलेशिया, थाईलैंड या अमेरिका ना चला जाए. आपको पूरा पता है कि ये प्लेन मुंबई ही जाएगा और मैं वहां पहुंच जाऊंगा. तो उस 2-2.5 घंटे की जर्नी में ना आप रिलैक्स रहे, तो माइंड में एक सेकंड के लिए भी ये थॉट नहीं आता कि यार ये मुंबई की जगह कहीं मुझे कर्नाटका या बांग्लादेश ना ले जाए. समझ रहे हो? क्यों? क्योंकि हमें पता है कि उस रूट से चल के सभी लोग मुंबई पहुंचे हैं, मैं भी पहुंच जाऊंगा. तो सेम चीज है, अपने मार्क्स डिसाइड करो, आप रैंक डिसाइड करो. टॉप 100 रैंक लानी है, उसके लिए 75 मार्क्स मिनिमम चाहिए. हर सब्जेक्ट का आप एनालिसिस करो, किस सब्जेक्ट से आप कितने मार्क्स स्कोर कर सकते हो वो देखो, और बस लग जाओ. क्योंकि ये एक बार कैलकुलेशन करने के बाद आपने ये चार्ट बना लिया और अपनी प्रिपरेशन शुरू कर दी, फिर माइंड में ये थॉट मत रखना रैंक आएगी नहीं आएगी, क्योंकि आपको पता है कि वो रैंक आ जाएगी अगर आपने ये फॉलो किया है अच्छे से 100%. यहाँ पे एक खास बात यह है कि अगर आप इस सब्जेक्ट्स में देखो तो आप इन सब्जेक्ट्स को डिवाइड भी कर सकते हो, लाइक स्कोरिंग सब्जेक्ट्स एंड कॉन्सेप्चुअल सब्जेक्ट्स. ठीक है, स्कोरिंग सब्जेक्ट आपके ऑलमोस्ट 40-45 मार्क्स के हो गए, कॉन्सेप्चुअल सब्जेक्ट आपके ऑलमोस्ट 25-30 मार्क्स के हो गए. कॉन्सेप्चुअल सब्जेक्ट हो जाते हैं आपका लाइक FM, बेसिक थर्मोडायनेमिक्स, हीट ट्रांसफर, मास ट्रांसफर एंड हेट्रोजीनियस रिएक्शन सिस्टम. एंड स्कोरिंग सब्जेक्ट आपके हो जाते हैं PC, MO, इकोनॉमिक्स, CT, CRE, दैट इज होमोजीनियस रिएक्शन सिस्टम, सॉल्यूशन थर्मोडायनेमिक्स एंड प्रोसेस डायनेमिक्स एंड कंट्रोल. एंड बेस्ड ऑन माई एक्सपीरियंस, अगर आपने इन सब्जेक्ट्स को अच्छे से प्रिपेयर किया, इनके लास्ट 10 या 20 ईयर्स के क्वेश्चन अच्छे से किए हैं, आपको 90s के क्वेश्चन करने की नीड नहीं है. वो टाइम अलग था, सिलेबस अलग था, पेपर सब्जेक्टिव होता था, वो ऑब्जेक्टिव पेपर होता है, ऑनलाइन होता है सब कुछ, सिलेबस भी चेंज है. इन 45 के आपने, इन सभी के अगर आपने फ्रॉम 2000 to 2018 प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स भी कर लिए ना, वो भी बहुत है, विद योर नोट्स ऑब्वियसली. ठीक है, सब्जेक्ट्स में जो आपके 40-45 मार्क्स के आते हैं, आप इजीली 30-35 मार्क्स स्कोर कर सकते हो. ये जो कॉन्सेप्चुअल सब्जेक्ट्स हैं, अगर आपको आते हैं, इनमें से किसी सब्जेक्ट की अच्छी नॉलेज है, अच्छी पकड़ है, तो इट्स अ बोनस. बट अगर एक एवरेज स्टूडेंट की तरह देखो तो उसे ज़्यादा कुछ नहीं आता, उसे बस 50-50 आता है, 50-60% आता है अच्छे से, बाकी नहीं आता. तो आप इसमें आराम से 25-30 मार्क्स में से 12-18 मार्क्स इजीली स्कोर कर सकते हो. ओके, तो अब यहाँ पे अगर आप देखो भी तो 30, 40, 45, 25, 30, 20, 30, 50 and 12, 62 मार्क्स लाना कोई बड़ी बात नहीं है, आराम से ला सकते हो, बट एक स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है. ठीक है, तो ये आपका, मुझे बताना था आपको कि कैसे आप अपने सब्जेक्ट्स को डिवाइड कर सकते हो. इसमें आप 40 मार्क्स भी ला सकते हो, 35-40 मार्क्स, कोई बड़ी बात नहीं है. बहुत ही इजी क्वेश्चंस आते हैं, कॉन्सेप्चुअल बेस्ड आते हैं, नॉलेज बेस्ड आते हैं, इक्वेशन बेस्ड आते हैं. कॉन्सेप्चुअल सब्जेक्ट्स में भी ऑलमोस्ट 50% पार्ट बहुत ही बेसिक होता है, आराम से आप कर सकते हो. बट अगर आपने प्रिपरेशन की है, आपने वो टॉपिक पढ़ा है, ठीक है, तो यही मेरा सजेशन है कि किसी टॉपिक को स्किप करके मत जाना, किसी सब्जेक्ट को स्किप करके मत जाना. आता है अच्छी बात है, नहीं आता एटलीस्ट रीड करके चले जाओ. समझ नहीं आ रहा कोई प्रॉब्लम नहीं, एटलीस्ट रीड करके चले जाओ, जो आता है उसे अच्छे से कर लो. इन सब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंग अपने मार्क्स डिसाइड कर लो कि किस सब्जेक्ट में आप कितने मार्क्स एक्सट्रैक्ट कर सकते हो मैक्सिमम, उसके अकॉर्डिंग आप इजिली 65, 70, 75, 80 मार्क्स ला सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है. ठीक है, तो यही मुझे आपको बताना था, और अपनी एक प्रिपरेशन बन
शेड्यूल बनाओ कि कैसे मुझे पढ़ना है, क्या करना है, कितने दिन में कितने सब्जेक्ट्स पूरे करने, एक टारगेट बनाओ। और वो खुद के साथ नहीं, अपने साथ कोई गाइड रखो, अपना कोई सीनियर रखो जो आपसे डेली पूछे, वीकली टारगेट सेट करो, ठीक है? क्योंकि हम खुद से करेंगे तो लूज हो जाते हैं, कैजुअल हो जाते हैं, बट अगर कोई मेंटोर, कोई गाइड हमारे साथ हो जो हमें डेली रिपोर्टिंग ले रहा हो, जो हमसे पूछ रहा हो, तो हमें एक डंडा रहता है, फिर हम प्रिपरेशन करते हैं, ठीक है? क्योंकि आप खुद से तो झूठ बोल सकते हो, किसी और से, ओ सॉरी, किसी और से तो झूठ बोल सकते हो, खुद से नहीं बोल सकते, ठीक है? अगर आप ईमानदारी से ये 2 महीना फॉलो करोगे अच्छे से, आराम से रैंक आ जाएगी, ठीक है? उसमें भी मैं आपको बता देता हूँ कि आप अपनी सब्जेक्ट वीकली स्ट्रेटेजी कैसे बना सकते हो। लाइक इस पेपर की मैं अगर बात करूँ, इन सब्जेक्ट्स की, मैथ, FTPC, तीन एक ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो एक दिन में पढ़ के नहीं होते, दे नीड प्रैक्टिस। अगर आप कंसिस्टेंटली इन सब्जेक्ट्स की प्रैक्टिस कर रहे हो, आराम से आप इनमें एक्सपर्ट हो सकते हो, ठीक है? कुछ ज्यादा कुछ नहीं करना है, डेली 30 मिनट्स मैथ, 30 मिनट्स एप्टीट्यूड एंड 30 मिनट्स PC डेली निकालते रहो। दिन में आपके पास जितने भी घंटे होते हैं, 1.5-2 घंटे आप आराम से निकाल सकते हो इन सब्जेक्ट्स को, डेली प्रैक्टिस करो, और यही सब्जेक्ट आपके ऑलमोस्ट 35 मार्क्स के हैं, 5 से 30 मार्क्स ला सकते हो, ऑब्टेन कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है? बाकी वीकली सब्जेक्ट्स का टारगेट रखो, वीकली मतलब रेगुलर डेज में, लाइक मंडे टू फ्राइडे 1+1, कोई आप कोर सब्जेक्ट पकड़ लो, कॉन्सेप्चुअल सब्जेक्ट, और एक आप कोई स्कोरिंग सब्जेक्ट पकड़ लो सिंपल सा, ठीक है? मंडे टू फ्राइडे इन सब्जेक्ट्स को अच्छे से पढ़ो, प्रिपरेशन करो, सैटरडे संडे को इनके गेट प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व कर लो। अब ऑब्वियसली अगर आप 2018 तक के सारे पेपर सॉल्व करोगे तो एक एक, एक सब्जेक्ट के 100-150 क्वेश्चन है, इतना टाइम नहीं होता कि एक ही दिन में सब कर पाए, ठीक है? पॉसिबल भी नहीं है। तो आप क्या कर सकते हो, 2000 से लेके 2009 तक सैटरडे को करो, 2010 से लेके 2018 तक के क्वेश्चंस आप संडे को करो, समझ रहे हो? 2 सेट में डिवाइड करो, आराम से करते रहो, ठीक है? हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत आसान है, बस मेहनत करनी है कंसिस्टेंटली, ठीक है? और यही एक सीक्रेट है जिस वजह से मैं भी गेट एग्जाम में एक रैंक ला पाया। मैं कोई बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट या इंटेलिजेंट स्टूडेंट नहीं था, आई वॉज जस्ट अबव एवरेज स्टूडेंट, ओके? बस मेरे मेंटोर ने उस टाइम मुझे एक ही चीज़ बोली कि अंकुश, कुछ भी करना है, गेट एग्जाम में रैंक लानी है, तो एक ही चीज़ का ध्यान रखना कि कंसिस्टेंट एफर्ट करने हैं। कहीं और फील्ड में सक्सेसफुल होना है, कुछ भी करना, बस कंसिस्टेंट एफर्ट मत छोड़ना, अपने आप हो जाएगा। आज नहीं होगा, 2 दिन बाद होगा, होगा जरूर। और अब मैं जानता हूँ आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जॉब के साथ प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो ड्रॉप आउट है बीटेक कंप्लीट होने के बाद प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो हैं 2-3 साल बाद दोबारा प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है? तो आपको एक ही चीज़ बोलूँगा, इफ़ पॉसिबल फॉर यू, अगले 2 महीने छुट्टी ले लो जॉब से, इफ़ पॉसिबल फॉर यू 2 महीने के लिए दुनियादारी से दूर हो जाओ। जितने भी लोग हैं जिनसे आपको बात करके नेगेटिविटी फील होती है, जिनसे बात करके मूड खराब होता है, चाहे वो आपकी फैमिली मेम्बर्स हो, एक्सटेंडेड फैमिली हो, या आपके फ्रेंड्स हो, रूममेट हो, कोई भी हो, 2 महीने के लिए उनसे अलग हो जाओ। रूममेट से अलग नहीं हो सकते तो अलग से लाइब्रेरी में जाके, किसी कोचिंग क्लास में जाके, या कॉलेज में हो अगर आप, तो क्लासेस में जाके अलग से पढ़ लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हॉस्टल में भी लाइब्रेरीज होती हैं, वहाँ पढ़ लो आप अगर कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हो तो। बट 2 महीने के लिए इन सबसे दूर हो जाओ, और बोल रहे हो ना कि 2 महीने बाद बात करेंगे, 2 महीने सिर्फ अपने आप में खो जाओ इस सब चीज़ों के साथ, आराम से रैंक आ जाएगी। अगर ये आपने 100% फॉलो कर लिया, दैट इज़ माई गारंटी, कोई भी आपकी टॉप 200 रैंक आने से नहीं रोक सकता, टॉप 100, टॉप 200 रैंक, बट इतना करना पड़ेगा, ओके? तो दैट्स ऑल फॉर द डे, आज के लिए मुझे इतना ही बताना था आपको। बाकी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो और पब्लिश करूंगा, मेरे फ्रेंड हैं अंकुर बंसल, वो आपको एक वीडियो और भेजेंगे कि 50 दिन में गेट एग्जाम के लिए कैसे प्रिपरेशन करें, ठीक है? एक वीडियो मैं और बनाऊंगा कि क्या चीज़ें हम ध्यान रखें प्रिपरेशन करते टाइम, कि क्या करना है क्या नहीं करना, क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट क्या करना है तो हमें पता ही है, पर सबसे इम्पोर्टेंट यह है कि क्या नहीं करना,
वो ज़्यादा ज़रूरी है, और हम वही करते हैं, इस वजह से गेट एग्ज़ाम में रैंक नहीं आती, या फिर एग्ज़ाम के 3 घंटे में हम अपनी परफॉर्मेंस ख़राब करते हैं और बाद में एक्सक्यूज़ बनाते हैं, सिली मिस्टेक हो गई थी, कैलकुलेटर ये हो गया था, वो हो गया था, वो सब बहाने हैं, कोई नहीं सुनता, अल्टीमेटली रिजल्ट्स मैटर करते हैं। ठीक है, थैंक यू गाइस, सी यू।